लवर्स, आर्ट लवर्स पॉइंट में आप सभी का बहुत स्वागत। मैं हूँ सेजल और आज हम बनाएंगे वाटरफॉल पेंटिंग, जो कि बनाने में इतना इजी है एंड दिखने में भी बहुत ब्यूटीफुल। तो पूरी वीडियो ज़रूर देखना, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना।
आपको पेंटिंग बहुत पसंद आई होगी। मुझे कमेंट में बताना कि आपको कैसी लगी। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।